गाजर देने जा रहा हूँ मैं बुआ को, और सुनील ये काट रहे हैं, बुआ आलू काट रही हैं। ये बहुत सारी सब्जी बनेगी आज। तो यहीं पर भी हम लगाते हैं, ये छोटे हैं पागल है कैसे चूड़ा कैसे छानते हैं, चूड़ा छानने की विधि बताते हैं अभी देखो इधर चलते हैं। ये दूध है हमारा, दूध गर्म हो रहा है इधर, और यहाँ पर ये इसमें रखा भैंस को बाट, जहाँ से दूध ज़्यादा देती है वो। और यहाँ पर हम घुमाते हैं। धनपुली की बहन की बेटी ये रही, ये चल रही है, भोजन चल रही है अपना, और वीडियो बनाने में सेल वो दे रही है, पोज अभी है। तो ये देखिए, ये धनपुली की बहन है रामपति। तो ये रामपति भी चल रही थी अभी तो, बट ये देखने लग गई वीडियो में। हेलो धनपुली रामपति, ये है धनपुली का बेटा, ये धनपुली का बेटा है, और ये भी खा रहा था, बट ये वीडियो बनाने के लिए पोज देना पड़ता है ये भी। तो ये है धनपुली की सबसे छोटी बहन। इसका नाम क्या रखा है मैंने, इसका नाम रख दिया पता नहीं यार, अननोन नाम है, इसका नाम याद नहीं आ रहा। तो ये देखिए, ये रही धनपुली। धनपुली हमारी प्यारी धनपुली दूध देती है 10-15 किलो दूध देती है धनपुली। तो अब चलते हैं इधर धनपुली के हाउस, धनपुली फैमिली हाउस है, ये रहा धनपुली की फैमिली का हाउस। वीडियो में इसका नाम नहीं बता पाई, तो इसका नाम रखा है जीजी ने अभी। जीजी, इसका नाम क्या है इसका? बाको का है, बाको। बाको नाम तो वो धनपुली बाको धनपुली। या का नाम रखो था ना रामरती। जीजी ने रखा है इसका नाम रामरती नाम। तो बहुत अच्छा नाम है रामरती। हेलो रामरती, देखो मुंडी हला रही है। देखिए यहाँ पर हमने कुछ वो लगाए हैं, बेल के पौधे, इसमें काकड़ी, इसमें खरबूजा, इसमें टिंडा, इसमें लौकी, और भी बहुत सारी चीज़ें वो खाने के बाद दिखाएंगे। अभी आ जाएंगी गर्मियों में। तो चलते हैं, बाय बाय, टेक केयर, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे।